अगर आपके भी लैपटॉप में साउंड नहीं आ रहा है, यानी आप कोई वीडियो प्ले कर रहे हैं उसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम एक वीडियो प्ले करते हैं। वीडियो हमने प्ले कर दिया है, वीडियो स्टार्ट हो चुकी है, देख सकते हो, बट इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। वीडियो चल रही है बट इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है, तो यहाँ से इसको हम कट कर देते हैं। तो इसी प्रॉब्लम को हम सॉल्व करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। तो इसके लिए हमें बटन देखने को मिलेगा लैपटॉप में, हो सकता है गलती से आपसे वो बटन दब गया हो, तो इसके लिए बटन जो देखने को मिलेगा ये रहा F1 बटन। यहाँ स्पीकर का एक सिंबल बना हुआ है, साथ में एक लाइन गई हुई है, हो सकता है ये बटन गलती से दब गया हो, तो इस बटन पर हम क्लिक कर देंगे। तो इस बटन पर हमने क्लिक कर दिया है। आप क्या करेंगे, जो वीडियो है इस पर क्लिक करेंगे, इसको यहाँ से प्ले करेंगे। एंड देखते हो हमारी जो वीडियो है इसमें साउंड आना शुरू हो चुका है, तो हमारी जो प्रॉब्लम है यहाँ से सॉल्व हो चुकी है। तो इस तरह आप तो हमारी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो चुकी है। तो इस तरह अगर आपके लैपटॉप में साउंड नहीं आ रहा है तो इस तरह आपको अपनी जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं।